ये फतेहाबाद से जो रतलाम रूट जो डाइवर्ट हो रहा है, ये आप देख सकते हैं। और इसके थोड़े ही आगे जो बाईपास लाइन है फतेहाबाद की, वो भी हम आपको दिखाएंगे। बाईपास लाइन पे गुड्स ट्रेन खड़ी हुई है। और यही है जो कि ये फतेहाबाद लाइन को रतलाम लाइन से जोड़ देती है। तो उज्जैन से जो जिन ट्रेनों को फतेहाबाद होते हुए रतलाम जाना है, तो वो ट्रेनें यहाँ से भी निकल सकेंगी। ये आगे जाके रतलाम लाइन पे जुड़ जाती है। और ये हम लोग इंदौर उज्जैन जो मेमू ट्रेन है उसमें सफ़र कर रहे हैं।